ढाल पोखरी बीजेपी मंडल कमेटी कंडेम्स पर्सन हु मिसगाइडेड एमएलए शिलादित्य देव द ढाल पोखरी बीजेपी मंडल कमेटी इन अ प्रेस कॉन्फ्रेंस एट ललुंग दुबी दुर्गा मंडप कंडेम्स सम पर्सन हु मिसगाइडेड टू एमएलए शिलादित्य देव एंड टू फेस हिम शेम टू पब्लिक स्पेसेस On 12/8/2020, with any consent of Karbeong Long Autonomous Council, KASC authority, the BJP MLA Siladitya Dev had come to inaugurate the paver block road under West Karbeong Long District. The Karbi Students Association and another social organizations of Karbeong Long District protested and stopped the inauguration program. In this regard, the Dhal Pokhri BJP Mandal Committee held a press conference at Lalungdubi Durga Mandap. In the press conference, the Dhal Pokhri बोलिए जुआ बुधवार आम जैसा रास्ता समर्थन करम एल ए महोदय आम समित आम गम पा ना कि गुस जोर पीछे आम निज़त देखी तीन गम पाई कि जो तकते रास्ता उद्बोधन करार्डर बूथ सभापति अथच दलियों और किसान कर्मी आज कर्मी नजाने कम से कम बूथ सभापत अलग हम जनार प्रयोजन आज मैं भाव और मैं निजे एजन बूथ सभापति देखिल प्रन सभानेत्री तथा माननीय आम जिला परिषद महोदय आज আমি একে ওয়ার্ডর মানে জিলা পরিষদ সভাপতি মহোদয় ওয়ার্ডর মই বুথ সভাপতি হব কিন্তু এই বিষয়ত আমি একোই কব নোৱাৰো সেই কাৰণে কেনেকুৱা কি হৈছে নহৈছে শুনি পেলাই দেখি পেলাই বহুত মনৰ অন্তৰত দুখ লাগিছে এইটোৱেই মোৰ কথা হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টত বহুত ৰাস্তা আছে গোটাই পঞ্চায়েততো এনেকুৱা ৰাস্তা আছে যিখন ৰাস্তা দি মানুহ খোজকাঢ়িব নোৱাৰে সেইবিলাক ৰাস্তা আগত হ'ব লাগিছিল সেইবিলাক ৰাস্তাৰ আজি গুৰুত্ব নাই আজি আমাৰ যিখন বৰদলং পঞ্চায়তৰ যিবিলাক ৰাস্তা আছে ৰাস্তাৰ অৱস্থা নাই আপোনালোকৰ সন্মুখত এইটো এটা ৰাস্তা এইটো এটা আছে এইটো এটা লিংকেজ ৰোড আছে এই ৰাস্তা দি পঞ্চায়ত অফিচত মানুহ যায় কিন্তু এই ৰাস্তাৰ অৱস্থা নাই বৰষুণ দিলে মানুহ যাব নোৱাৰে এইবিলাক ৰাস্তাটোতো গুৰুত্ব দিব লাগে না আমি এটা সময়ত আমি খুব আনন্দিত হৈছিলোঁ যে আমাৰ এম এল এ মহোদয়ে নিশ্চয় আমাৰ বৰদলং পঞ্চায়তত চকু দিব ৰাস্তাবিলাক ভাল হ'ব হৈছে নোহোৱা নহয় যিবিলাক ৰাস্তা হৈছে পঞ্চায়ত ফাণ্ডৰ পৰা হৈ আছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ৰাস্তা আপুনি কৈছে এই ৰাস্তাটো হ'ব লাগে আমি মানা কৰা নাই ৰাস্তাটো হ'ব লাগে দুইটা পকৰে মানুহ অহা যোৱা কৰিব ৰাস্তাটো হ'ব লাগে কিন্তু সমালোচনাৰ মাজেৰে নহয় আলোচনাৰ মাজেৰে হ'ব লাগিব আজি কাৰ্বি আংলঙৰ আৰু হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কাৰ্যকৰ্তা মিলি এম এল এ মিলি আলোচনাৰ মাধ্যমত প্ৰশাসনক লগত লৈ আলোচনাৰ মাধ্যমত বস্তুটো কৰিলে নিশ্চয় কিয় হ'ব নহ'ব হ'ব কিন্তু এই এই ক্ষেত্ৰত দেখিছোঁ আমি আলোচনা হোৱা নাই আলোচনা নোহোৱাৰ কাৰণে আজি এনেকুৱা পৰিস্থিতি হ'ব লগা হ'ল আপুনি তাত কি ক'ব বিচাৰিব যে আচলতে শিলাদিত্য দেৱ ডাঙৰীয়ে জানি বুজি পেলাই আহিছে নে তাক কোনোবাই বিপথে পৰিচালিত কৰি পেলাই তেওঁ আহিছে চাওক এই বস্তুটো আমি তেখেতক দোষ দিব নিবিচাৰোঁ নিশ্চয় তেখেতে হয়তো গম পোৱা নাই বা হয়তো তেখেতে বুজি পোৱা নাই নিশ্চয় কিছুমান মই আগত পোৱাৰ নিচিনা যে নিশ্চয় বৰদলং পঞ্চায়তৰ চাৰি পাঁচজন মানুহে তেখেতক হয়তো বিপদত পৰিচালিত কৰিছে এইটো মানুহৰ নাম কি নাই চাওক মানুহকেইজনৰ নাম মই এতিয়া নলওঁ সময় সাপেক্ষে মই লিষ্ট বনাই আপোনালোকক দিব পাৰোঁ এতিয়া মই নামটো উচ্চাৰণ নকৰোঁ তো যো কমিটি হতা হে জেছে দল পুখুৰী মণ্ডল কমিটি उसके बाद से स्टेट कमेटी साथ में प्रत्येक पंचायत में एक बूथ कमेटी बनाया गया है जो बूथ कमेटी का प्रेसिडेंट होता है साथ में कार्यकर्ता होते हैं यदि शिलादित्य देव यदि यहाँ काम ओपनिंग करने के लिए आए हैं वो बहुत अच्छा बात है लेकिन सिस्टम जो है सिस्टम यदि बनाए भी हो गए तो हमारे बोरदलंग जीपी में
आज 4 साल बीत गया है लेकिन अभी तक कोई सिस्टम नहीं बन पाया है। जो भी काम है MLA आते हैं, दो एक आदमी जो है उसको लेकर जैसा वो बोल देते हैं कि ऐसा कर दो, वो आते हैं करके चले जाते हैं। हम लोग का संगठन का कुछ पता नहीं रहता है। कार्बी आंगलोंग और होजाई डिस्ट्रिक्ट के जो बीच के जो रास्ता है जी, उस रास्ते को शिलान्यास करने के लिए शिलादित्य देव जो बुधवार को आए थे, इस विषय में आपका क्या कहना है कि वो किसी साजिश के तहत आए हुए थे या जानबूझकर इसके गलती के चूँकि कार्बी आंगलोंग के जमीन पर उन्होंने शिलान्यास किया है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? मैंने बात ऐसा है कि उसका तो 15 साल का एक्सपीरियंस है, ऐसा तो कभी नहीं मैं मानूंगा कि वो बिना जानबूझकर आए हैं। कारण कि 4 साल बीत चुका है और विधायक जो हुए हैं 4 साल बीत चुका है, पूरा कोना कोना उनको मालूम है, तो ये कैसे हो सकता कि वो अनजान में आए हैं? वो जानबूझकर आए हैं। अगर सचमुच जानबूझकर यदि आए हैं तो अच्छा बात है, रास्ता रोड के होना, डेवलप होना, ये सही बात है। लेकिन वो सिस्टम से जो कार्बी आंगलोंग बॉर्डर है, इधर जो प्लेन्स है, तो हम लोग का तो साथ में भाईचारा का नाता है। तो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा संगठन के माध्यम से, जो दलीय हिसाब से मैं जो संगठन करता हूँ, संगठन के माध्यम से मैं यही कहूँगा कि यदि कार्बी आंगलोंग बॉर्डर और प्लेन्स बॉर्डर जो पड़ता है तो दोनों से राय परामर्श से वो काम होना चाहिए। ये मैं नहीं कहूँगा कि कार्बी आंगलोंग में काम न हो और प्लेन्स में न हो, काम तो पूरा ऑल इंडिया में हो। इसके लिए तो मैं पूरा का पूरा मैं जो भी काम ये करते हैं मैं धन्यवाद देता हूँ। लेकिन जो शिलादित्य ने जो किया है फॉरेस्ट बाजार का जो लिंक रोड है, तो उसके विषय में आपका क्या कहना है? क्या ये सही हुआ है या गलत हुआ है? ना देखिए, हम लोग संगठन करते हैं, संगठन के माध्यम से ये भूल हुआ है। इसलिए भूल हुआ है कि बात ऐसा है, हम लोग का दल जो है ना, दल एक गाइडलाइन जो गाइडलाइन बनाया गया है ना, वो गाइडलाइन के हिसाब से यदि सचमुच का दल पुखरी मंडल कमेटी का एक मैं दायित्व हमको यदि मिला है, तो प्रत्येक बूथ में भी एक बूथ सभापति बनाया गया है। तो यदि सचमुच का यदि बूथ सभापति प्रत्येक को जानकारी यदि हुआ होता, या हम लोग का यदि जो सांगठनिक हिसाब से मंडल जो प्रेसिडेंट है गोविंदो भाई, साथ में जो है अभी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जो है ये जो चंदन देव भाई, तो जरूर वो लोग साथ होते। लेकिन बाद में हमको पता चला है, जब न्यूज देखा है उसमें कुछ नहीं है और भगदड़ मच गया, ये क्या बात है? इस पर हम साथ ही साथ हमारा संगठन दुखी था। इसलिए मैं आप लोग से यही कहूँगा कि ये जो भूल भ्रांति यदि है तो संगठन से, सोनवाल जी से, या जो डिस्ट्रिक्ट सभापति हो या मंडल सभापति हो, हमारा जो विधायक हो, सभी मिलकर ऐसा भूल न करें। मैं यही अंतिम वक्तव्य देना